तो आज हमने ख़रीदा एक एयरफोन यूनिक्स का है। आज हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। इसका केबल है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये है एयरफोन यूनिक्स का। आप देख सकते हैं यूनिक्स का है ब्रांड। तो निकालते हैं, चलिए निकालते हैं इसको। ये इसका माइक है। आज के लिए इतने बस, मिलते हैं अगले वीडियो में। सब्सक्राइब जरूर करें।